चंगी तरह वहाँ साहिल वाफा फिर वीडियो तो लगी सर। बड़ा खुश था। ट्रेनों घुमा नहीं चलेगी कि यार है रास्ता के फजल करम से हम नारान बाज़ार में अगले 5 मिनट में पहुंचने वाले हैं। अल्लाह पाक ने अपने नबी के सदके हमें सही सलामत ऊपर भी पहुंचाया झील सैफुल मुलूक तक। झील सैफुल मुलूक पे हमने पूरा 1-1.5 घंटा इंजॉय किया, पिक्स ली, बहुत इंजॉय किया, बहुत अच्छा लगा हमें इस जगह पे जाके। लिहाजा लेकिन हम आइंदा बाइक पे आने की कोशिश नहीं करेंगे इंशाल्लाह। बाइक पे नहीं, मज़ा नहीं है बाइक पे, बंदा डिस्टर्बेंस में पड़ सकता है। जीप दी बेस्ट है झील सैफुल मुलूक के लिए आने के लिए, जीप बेस्ट चीज़ है, लेकिन बाइक नो। तो बाबा जी इतने रुके सैल्फियां सुल्फियां लैनियां नहीं जानते हो चलो ठीक है। यार नाले अभी उधर अंत मुताबिक उन्होंने तो बनाऊंगा बताओ कितने चढ़े ने और कितों चढ़े हैं नहीं यार यार खुद यार मैं कहना ये चोटी पे खलोते हैं नहीं यार। अपना सामान फड़िए, नाश्ता करना है नाश्ता करिए, जो भी करना है जिस तरह भी असीं हुण बस निकलने वाली गल करिए ठीक है। वो वे बाबा उन्होंने वे पहाड़ों तो ही लैके गया जी उत्ते इत्थों के लोग भी कमाल ही ने। वैसे होटल जो उत्थे भी कितों बने ने है ना, होटल मैं क्या उत्थे भी कितों बने गए ने है ना, बंदा जाके उत्थे रह सकदा जी।
आइंदा तो सही, लेकिन बने दो ही गए बने ही हमें बहुत पैसे मंगने। गाड़ी कितने आगे